अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान रेलवे स्टेशन लाहौर में एग्जैक्टिव और एयर कंडीशन वॉशरूम मुतारिफ करवाया गया है। जी नाज़रीन, ये काम पाकिस्तान रेलवे स्टेशन ने किसी प्राइवेट कंपनी के साथ मिलकर किया है। सर्दियों में गर्म पानी के लिए स्पेशल गीजर, हैंड ड्रायर और सैनिटाइजर जैसी सहूलतें भी मौजूद हैं। बच्चों के डायपर चेंज करने के लिए अलग से स्टैंड लगाए गए हैं। जो औरतें अपने बच्चों के साथ, जो लोग अपने बच्चों के साथ ट्रैवल करते हैं, उनके लिए जब वो डायपर वगैरह चेंज करें, उनके लिए अलग से एक स्टैंड लगाए गए हैं। सफाई का बहुत खास ख्याल रखा जाता है। सफाई का अमला 24 घंटे सफाई को बरकरार रखता है। अगले 3 माह में मजीद 13 रेलवे स्टेशन पर ऐसी सहूलतें देने का मंसूबा जारी हो रहा है। अब देखना यह है कि कब तक कारामद होता है। बाकी अच्छा, ये एक अच्छा इंतजाम है, अच्छी सहूलत मुसाफिरों के लिए है। आप लोग इसके बारे में क्या राय रखते हैं? कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।